आप देख रहे हैं बीजापुर समय, मैं आपके साथ खलील कलादगी। कोलकाता में महिला डॉक्टर से दुष्कर्म और हत्या के विरोध में बीजापुर के अलमिन मेडिकल कॉलेज के स्टूडेंट्स और डॉक्टरों ने निकाला कैंडल मार्च। आरोपी को फांसी देने की गई मांग। पिछले दिनों पश्चिम बंगाल के कोलकाता में ट्रेनी महिला डॉक्टर से दुष्कर्म और उसकी जघन्य हत्या के विरोध में आज बड़ी संख्या में बीजापुर के अलमिन मेडिकल कॉलेज के स्टूडेंट्स और जूनियर रेजिडेंट डॉक्टरों ने कैंडल मार्च निकालकर वी वांट जस्टिस का नारा लगाते हुए अपराधी को फांसी देने की मांग की। इस अवसर पर अलमिन हॉस्पिटल के मेडिकल सुपरिटेंडेंट डॉक्टर जिलानी औटी ने बात करते हुए ट्रेनी महिला डॉक्टर से दुष्कर्म और हत्या के मामले की कड़ी निंदा करते हुए आरोपी को फांसी की सजा देने की मांग के साथ अपने विचार व्यक्त किए। और साथ ही कई स्टूडेंट्स ने बात करते हुए कोलकाता में ट्रेनी महिला डॉक्टर के साथ दुष्कर्म और हत्या की कड़ी निंदा करते हुए आक्रोश व्यक्त कर अपने अपने विचार व्यक्त किए। सर, हम बताना चाहते हैं कि हमें सिर्फ जस्टिस चाहिए। हम छोटे से बड़े लग इतने डिफिकल्टी से आते हैं, पढ़ते हैं, रात सारी नींद नहीं रहती, फिर आगे आके भी ऐसे हुए तो कैसा? कहीं पर भी प्रोटेक्शन नहीं रहता हमें। सिर्फ मेडिकल नहीं है, सारे प्रोफेशन में ऐसा हो रहा। और मेडिकल स्पेशली वी आर हीलिंग पीपल, एंड इफ इट हैपेंस अगेन लाइक दिस, एंड इट हैज हैपेंड अगेन लाइक दिस, आई एम नॉट टेलिंग दैट इज द न्यू वन, इट हैज हैपेंड अगेन लाइक दिस, बहुत डिफिकल्ट होता सर। जस्टिस तो चाहिए सर, नहीं रिपीट होना चाहिए फिर से। सिर्फ हमारे कॉलेज नहीं, बहुत सारे कॉलेज प्रोटेस्ट कर रहे हैं ऐसा, और ऐसा रिपीट होता तो क्या सर? See, people talk about women empowerment, that girls should come friend, beti bachao, beti padao. There is no protection for girls, and you are asking us to come friend and do things. What she was doing, she was at her work, not even at club, partying nahi kar rahe the, wo kuch nahi. There is no protection in the hospital premises only. Where will she go? Where has to she work? This is her workplace only. Resident, she was a resident doctor. There is no protection for her. Why are we supposed to heal people? There are no people are protecting us. We are we should do our work. We have taken our oath. All these things we'll talk about. But where should we go for protection? There is no law or nobody comes to talk about her. And moreover that, they are trying to remove all the evidences. That's really not acceptable. We want justice. This thing should not repeat. I don't think saying this thing should not repeat will work. But still, people should take it seriously and think about not only doctors, girls and women empowerment is really required. ಮೊದಲಿಗೆ ನಮ್ಮೆಲ್ಲರಿಗೂ ನ್ಯಾಯ ಬೇಕು. ನ್ಯಾಯ ಮಹಾತ್ಮ ಗಾಂಧಿಯವರು ಏನು ಹೇಳಿದರು, ಸ್ವಾತಂತ್ರ್ಯ ಯಾವಾಗ ಸಿಗುತ್ತೆ? ಸ್ವಾತಂತ್ರ್ಯ ಯಾವಾಗ ಒಬ್ಳು ಹೆಣ್ಮಗಳು ಮಧ್ಯರಾತ್ರಿ 12 ಗಂಟೆಗೆ ಧೈರ್ಯವಾಗಿ ನಡೀತಾಳೋ ಅವಾಗ ಸ್ವಾತಂತ್ರ್ಯ ಸಿಗುತ್ತೆ ಅಂತ ಹೇಳಿ. ನಾಳೆ ಆಗಸ್ಟ್ 15, 76 ವರ್ಷ ಆಯಿತು ನಮ್ಮ ದೇಶಕ್ಕೆ ಸ್ವಾತಂತ್ರ್ಯ ಬಂದು. ಆದರೂ ನಾವು 12 ಗಂಟೆ ಅಲ್ಲ, ರಾತ್ರಿ 9 ಗಂಟೆವರೆಗೂ ಕೂಡ ನಾವು ಏನೋ ಹೊರಗಡೆ ಹೋಗಿ ಏನೋ ನಿರ್ಭಯದಿಂದ ನಡೆದಾಡಕ್ಕೆ ಆಗಂಗಿಲ್ಲ. ಮತ್ತೆ ಅದು ಬಿಡು, ಹೊರಗಡೆ ಹೋಗಿಲ್ಲ, ನಾವು ಈಗ ಡಾಕ್ಟರ್ಸ್ ಆಗಿ ನಮ್ಗೆಲ್ಲರಿಗೂ ಬರೀ ಹೆಣ್ಮಕ್ಳು ಗಂಡ್ಮಕ್ಳು ಅಂತ ಇರಂಗಿಲ್ಲ ಅಲ್ಲಿ ನೈಟ್ ಡ್ಯೂಟಿಯಲ್ಲಿ. ನೈಟ್ ಡ್ಯೂಟಿ ಅಂತ ನಮ್ಗೆ ಹಾಕಿದಾಗ ನಮ್ಮ ಕೆಲಸ ಮಾಡೋ ಸ್ಥಳದಲ್ಲೇ ನಮಗೆ ಏನೋ ಸೇಫ್ಟಿ ಪ್ರೊಟೆಕ್ಷನ್ ಅಂತ ಇಲ್ಲ ಅಂದರೆ ಹೊರಗಡೆ ಏನು ಸಿಗುತ್ತೆ? ಎಲ್ಲರೂ ಏನೋ ತಾವು ನೋಡುವಂಥ ದೃಷ್ಟಿನ ಬದಲಾಯಿಸ್ಕೋಬೇಕು. ಅದನ್ನು ಫಸ್ಟ್ ಯಾವಾಗ ಬದಲಾಯಿಸ್ಕೊತಾರೆ ಅಂದರೆ ಗೌರ್ಮೆಂಟು ಮತ್ತು ಎಲ್ಲ ಸರ್ಕಾರಗಳು ಏನು ಒಂದು ಸ್ಟ್ರಿಕ್ಟ್ ಆದಂಥ ಒಂದು ರೂಲ್ಸ್ ರೆಗ್ಯುಲೇಷನ್ಸ್ನ ತಂದಾಗ ಮಾತ್ರ ಆಗುತ್ತೆ. ಯಾವುದೇ ನಿರ್ಭಯ ಕೇಸ್ ಆಗಿ 12 ವರ್ಷ ಆಯ್ತು, ಆದರೂ ಇನ್ನೂ ಜನಗಳು ತಿದ್ಕೊಂಡಿಲ್ಲ. ಇದು ಮತ್ತೆ ರಿಪೀಟ್ ಆಗುತ್ತೆ, ಮತ್ತೆ ರಿಪೀಟ್ ಆಗುತ್ತೆ. ಈಗ ಮಾಡ್ತಾರೆ 1 ವರ್ಷ, ಇದು ಕಂಟಿನ್ಯೂ ಆಗ್ತೈತಿ, ಮತ್ತೆ ರಿಪೀಟ್ ಆಗ್ತೈತಿ. ಇಂಥ ಕೇಸ್ ಆಗಬಾರ್ದು. ಎಲ್ಲರೂ ಒಬ್ಬ ಹೆಣ್ಮಗಳು ಧೈರ್ಯದಿಂದ ಏನು ಹೊರಗಡೆ ಹೋಗುವಂತಾಗಬೇಕು. ಬರೀ ಈಗ ಎಲ್ಲರೂ ಮೈಂಡ್ ಸೆಟ್ ಚೇಂಜ್ ಆಗಿದೆ. ಎಲ್ಲರೂ ಮಕ್ಕಳನ್ನ ತಂದೆ ತಾಯಿಗಳು ಹೆಣ್ಮಕ್ಳನ್ನ ಹೊರಗಡೆ ಕಳಿಸ್ತಿದ್ದಾರೆ, ಓದಿಸ್ತಿದ್ದಾರೆ ಅಂತಂತಂದ್ರೆ ಅವ್ರಿಗೆ ಒಂದು ನಂಬಿಕೆ ಇರ್ತೈತಿ. ನಾವಿಲ್ಲಿ ಹಾಸ್ಟೆಲಲ್ಲಿ ಬಂದಿದ್ದೀವಿ, ಹಾಸ್ಪಿಟಲಿಂದ ನಾವು ಸೇಫ್ ಅಂತ ತಿಳ್ಕೊಂಡಿರ್ತಾರೆ. ಹಾಸ್ಪಿಟಲಲ್ಲಿ ಹಿಂಗಾದ್ರೆ ಒಂದು ಹೊರಗಡೆ ಅಂತ ಹೆಂಗೆ? ಇನ್ನು ಅವ್ರ ಮೈಂಡ್ ಸೆಟ್ಟು ಚೇಂಜ್ ಆಗ್ತೈತಿ, ಸೇಫ್ ಇಲ್ಲ, ಅವ್ರು ಓದ್ಸಕ್ಕೆ ಕಳ್ಸಂಗಿಲ್ಲ ಮುಂದೆ, ಮತ್ತೆ ಇನ್ನೇನು ವುಮೆನ್ ಎಂಪವರ್ಮೆಂಟ್ ಆಗುತ್ತೆ? ಹಿಂಗೆ ಆಗಂಗಿಲ್ಲ. ಮೊದಲು ಕೇಂದ್ರ ಸರ್ಕಾರ, ರಾಜ್ಯ ಸರ್ಕಾರ, ಎಲ್ಲ ಸರ್ಕಾರಗಳು ಒಂದು ಏನು ಇಂಥ
ದುಷ್ಕೃತ್ಯಗಳನ್ನ ಮಾಡ್ತಾರೆ ಅವನ್ನೆಲ್ಲ ತಡೆಯದಂತ ಒಂದು ಕಾನೂನನ್ನ ತಂದಾಗ ಮಾತ್ರ ಇದು ಬದಲಾಗಕ್ಕೆ ಸಾಧ್ಯ. ಜೊ ಭೀ ಹಮೇ ದೇಖ್ ರಹೇ ಹಮ್ಕೋ ನಮಸ್ಕಾರ. ಹಮ್ ಜೊ ಭೀ ಯಹಾಂ ಪೇ ಇಸ್ ಫೀಲ್ಡ್ ಪೇ ಆತೇ ಹೈ ಸಬ್ ಕುಚ್ ಚಾಲೆಂಜ್ ಕರ್ಕೆ ಆತೇ ಹೈ. ಆಜಕಲ್ ಜಹಾಂ ಪರ್ ಲಡ್ಕಿಯೋಂ ಕೋ ಬಾಹರ್ ರಹನೆ ಕೇ ಲಿಯೇ ಟೋಕ್ ಹೈ, ಬಾಹರ್ ಜಾನೆ ಕೇ ಲಿಯೇ ಟೋಕ್ ಹೈ, ಅಬ್ ಜಹಾಂ ಪರ್ ಲಡ್ಕಿ ಬಾಹರ್ ಜಾಕೆ ಕಾಮ್ ಕರ್ ರಹೀ ಹೈ, ಫಿರ್ ಭೀ ಯಹಾಂ ಪರ್ ಲೋಗ್ ಐಸೆ ಹೈ ಜೊ ಯೇ ನಹೀಂ ಬೋಲ್ ರಹೇ ಕಿ ಉಸ್ಕೆ ಸಾಥ್ ಗಲತ್ ಹುವಾ, ಯೇ ಬೋಲ್ ರಹೇ ಕಿ ವೋ ರಾತ್ ಮೇ ವಹಾಂ ಕರ್ ಕ್ಯಾ ರಹೀ ಥೀ. ये उनका ये एजेंडा है कि आप उन पे लेबल डालो कि वो बाहर क्यों थी, वो बाहर क्या कर रही थी और उसके साथ जो हुआ वो उसकी गलती, उसने क्या पहना था, वो कहाँ थी. गलती लड़की के कैसे हो सकती है? उसकी गलती ये है कि वो लड़की है. अगर लड़कियां सेफ होंगी तभी हमारा देश सेफ होगा और यही शायद पीएम मोदी अपने सारे भाषणों में, सारे प्रोटेस्ट सारे इसमें बोलते आए हैं. तो वो सिर्फ वहाँ स्कीम तक ना रहे, जो भाग्यलक्ष्मी स्कीम है वो वहाँ तक ना रहे, जो हमारी भाग्यलक्ष्मी है, जो डॉक्टर्स हैं जो यहाँ पर आगे बढ़ा रहे हैं. जब कोरोना का टाइम आया था यही डॉक्टर्स अपना घर परिवार छोड़ के वहाँ पर खड़े थे और आज इन्हीं को अपने घर परिवार से दूर होके अपनी जान की गारंटी नहीं है. तो ये नहीं होना चाहिए. तो वहाँ के सीएम भी जो है तो महिला ही है. ये तो एक महिला का दर्द एक महिला ही समझ सकती है. बाकी जो पॉलिटिक्स होता है, पॉलिटिक्स दो पार्टियों में होता है, पर जो चोट लगती है वो जनता को लगती है और उसके लिए कोई पार्टी खड़ी नहीं होती है. तो महिलाओं के लिए इंडिपेंडेंस डे इस मर्तबा कैसा रहेगा? आई थिंक इस मर्तबा हर महिला के लिए इंडिपेंडेंस डे ये होगा कि वो इंडिपेंडेंटली घर से बाहर कदम रखे और उसके आजू बाजू जितने लोग हैं उनके रिश्तेदार में हों, उनके फ्रेंड्स हों, उनके कॉलीग हो, वो इतना अपने एंड से सिक्योर कर पाए कि हमारी दोस्त, हमारी बहन, हमारी जो भी हमारी जो नाते में है वो मेरे वजह से मैं अपना हिस्सा अदा करूं और उसे सेफ फील कराऊं. महिलाएं सुरक्षित है या नहीं है? मेरे कॉलेज में तो है. मैं चाहती हूं कि दुनिया के हर कॉलेज में हो. फॉर हर सेफ्टी एंड फॉर हर कलीग्स, लेट अलोन अ डॉक्टर एट ड्यूटी. व्हाट मैसेज टू पास द पीएम? To Honorable Prime Minister of the country, just one small request. Protect those who protect us. Don't protect the people, protect the doctors who are protecting the lives of other people. This is what is our motto and has always been along the way. We request the Honorable Prime Minister, the Chief Minister of the state, to take legal actions and the rapist has to be hanged. This is the clear-cut message coming from each one of us. And there has to be separate provision for protection of doctors on duty. This has always been our motto and working without safety is not something that we will advocate to. We are humans first. Our girl, all the doctors, all the lady staff of our hospital, all the nurse staff, all the doctor staff, everyone needs protection of the equal amount and that justice has to be given to them. Thank you. Yeah.
आज जो ने हमारे अलमन के हॉस्पिटल के सामने पूरे हमारे मेडिकल स्टूडेंट्स यानी अंडर ग्रेजुएट एमबीबीएस स्टूडेंट्स और इंटर्न्स और पोस्ट ग्रेजुएट स्टूडेंट यहाँ पर जमा हुए हैं कि आज जो 9 तारीख जो कलकत्ता मेडिकल कॉलेज में जो हादसा हुआ है, जो हमारे एक लेडी डॉक्टर को जो है रेप करके दरिंदों ने रेप करके मर्डर किया गया है, ये बहुत एक शर्मनाक जो हादसा हुआ है। ये पूरी दुनिया जो नहीं परेशान है इस ये दरिंदगी की तरफ से, ये बहुत दुर्भाग्य घटना है, इसको हम जो है कड़ी निंदा करते हैं और हम चाहते हैं कि उस दरिंदगी को जो है फांसी सजा होना चाहिए, क्योंकि इतनी बुरी चीज़ दुनिया में कोई नहीं कर सकता। क्योंकि एक डॉक्टर लेडी डॉक्टर जो नहीं जहाँ पे सेमिनार हाल में जो नहीं उसको जो नहीं ले जाकर जो नहीं इन दरिद्रों ने, मैंने नाम सुना है, क्या नाम उसका, संजय रायपुर के एक नाम शख्स है और साथ ही साथ उसके दोस्त भी दरिंदे दूसरे दरिंदे होंगे, उन दरिंदों ने उस लेडी डॉक्टर को जो नहीं हत्या करा है, मर्डर करा है, रेप करा है, तो ये बहुत बुरी घटना है। हम खड़ी से खड़ी इसको निंदा करते हैं और हम गवर्नमेंट से आग्रह करते हैं कि जल्द से जल्द जो नहीं उस दरिंदे को जो नहीं फांसी सजा होने के लिए हम जो नहीं रिक्वेस्ट करते हैं इस गवर्नमेंट के, स्टेट गवर्नमेंट हो या सेंट्रल गवर्नमेंट हो, आज वो दरिंदे को फांसी देने के लिए हम रिक्वेस्ट करते हैं। सर, महिलाओं की सुरक्षा को लेकर भी एक सवाल उठ रहा है कि हमारी सरकार क्या कर रही है, केंद्र सरकार हो या राज्य सरकार हो, आए दिन महिलाओं पर अत्याचार हो रहे हैं, निर्भया केस के बाद भी संभला नहीं है हमारा देश, इसलिए जो ने सजा नहीं है हमारे पास। सजा क्या होना चाहिए? सजा फांसी सजा होना चाहिए। अगर आज मैं जुल्म कर रहा हूँ तो मेरे लिए सजा कड़ी सी होना चाहिए। कोई इंसान हो तो, चाहे मैं हो चाहे कोई भी हो, जब बुरा इंसान बुरा करता है तो उसके लिए खड़ी से खड़ी सजा होना चाहिए। यानी इसके लिए ये रेपिस्ट के लिए जो ने क्या सजा, फांसी देना चाहिए, सब मिलकर उसको फांसी देना चाहिए, यानी पत्थर से मारना चाहिए उसको। जो भी हमारा कानून है, हमारे देश का कानून है, उसको फॉलो करना चाहिए, खड़ी से खड़ा उसको सजा देना चाहिए हमारे तरफ से। क्या मांग करना चाहते हैं? हम चाहते हैं कि उसको जो है इमिडिएटली फांसी देना चाहिए जी। पूरे जो ने आज यहाँ पर पूरे जो है हमारे जो ने तकदर यहाँ पर जमा हुए हैं, लेडी डॉक्टर्स यहाँ पर आए हैं जो रात दिन मिलाकर पेशेंट को सेवा करते हैं, उन्होंने जान बचाने काम करते हैं और उन्हीं के साथ जो है इस तरह जो है दर्दी हो रही है, तो इसको हम कड़ी निंदा करते हैं और जल्द से जल्द फांसी सजा होने के लिए रिक्वेस्ट करते हैं। आपका नाम? मैं डॉक्टर जिलानी हूँ, मेडिकल सुपरिटेंडेंट हूँ अलबन हॉस्पिटल में। जुड़े रहिएगा आपके अपने चैनल बीजापुर समय के साथ।